स्नान करने के टाइम, फ्रेश होने के बाद आपने अपने अंगूठे को ये अंदर की ओर ले जाकर के ऊपर ऊपर जो तालू है उसको तालू बोलते हैं, अंगूठे को थोड़ा ऐसे करना है, यानी ऊपर तालू को आपने साफ करना है। अंगूठे को ऐसे मुंह खोला, ऊपर ले गए, ये जो ऊपर है ये तालू, इसको थोड़ा यहां साफ करना है, ज्यादा इसमें प्रेशर नहीं डालना है, बिल्कुल धीरे धीरे इसको साफ करना है। आपको जुकाम की प्रॉब्लम नहीं होगी।